हाय गाइस, वेलकम टू द न्यू व्लॉग। तो आप लोग देख सकते हो फिलहाल अभी बारिश गिर रहा है। तो आज का जो वीडियो वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। क्यों होने वाला है मैं आप लोग को बाद में बताऊंगा। तो लेट्स बिगिन। तो गाइस अभी हम लोग कार में आ चुके हैं और आप लोग देख सकते हो बारिश गिर रहा है। तो अभी हम जाने वाले हैं। कहाँ जाने वाले हैं मैं आप लोग को बाद में बताऊँगा। तो लेट्स बिगिन। तो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं और ये है मेरी बहन। और अभी हम लोग जा रहे हैं, ये देखिए। और मैं आप लोग एक चीज़ दिखा देता हूँ। जो मेरा जो स्कूल का रोड है वो देखिए क्या हो गया है, पानी से ओवरफ्लोड हो गया है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं, पापा भी है। तो लेट्स। और गाइस तो भी हम लोग जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो मैं तो बहुत बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो दोस्तों अभी हम लोग जा रहे हैं। और एक बात मैं आप लोग को बता देता हूँ कि ये जो सड़क है आप लोग देख सकते हो, इतना पानी आ चुका है इसमें, ये ओवरफ्लोड हो चुका है। और इसका रफ्तार की बात जितना भी करो उतना ही कम होगा। इसका रफ्तार बहुत बहुत ज़्यादा स्पीड है दोस्तों। ओह अरे, ये तो मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं। अच्छा ही हुआ वो भी मुझे मिल गए। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो इसका रफ्तार कितना स्ट्रांग है। दोस्तों आप लोग देखिए, ओ माय गॉड, ओवरफ्लोड हो चुका है। तो दोस्तों फिलहाल अभी हम कार से निकल चुके हैं और आप लोग देख सकते हो कि ये जो मतलब पानी है इसका रफ्तार। तो एक्चुअली दोस्तों मैं इतना दूर तक नहीं गया जिस पास में हो, क्योंकि मुझे बहुत डर लगता है। और यू नो गाइस, यहाँ में फिशिंग भी चल रहा है। ये देखिए, आप लोग देख सकते हो पूरा पानी से भर चुका है, ये देखिए। और ये देखिए, ये बहुत रफ्तार है पानी का, आप लोग देख सकते हो। देखिए फिश हम लोगों ने पकड़ा है, ये देखिए। और ये फर्स्ट टाइम फ्लड हुआ है असम में। और ये देखो मेरा दोस्त भी है अब्दुस, वो भी मजे ले रहा है। तो थोड़ा तो ये डरता है लेकिन बहुत। और यहाँ पे हम फिश ढूंढ रहे हैं, छोटे छोटे फिश वहाँ से आते हैं तो हम ढूंढते रहते हैं। और फ्रेंड्स, और हमारी बहन भी है। बहन कुछ बोलिए। तो फ्रेंड्स मुझे बहुत ही अच्छा लगा यहाँ में, मतलब करके। और यहाँ में इतना पानी है और वहाँ पे बहुत पानी है, तो वहाँ पे हम नहीं जा रहे हैं। तो दोस्तों इन्हीं मस्ती के पल में एक बुरी खबर आ गई है। जो काऊ आप लोगों ने देखे थे ना, हम लोगों को क्रॉस कर रहे थे, क्या हुआ? उन लोग जा रहे थे और अचानक से हम लोगों ने देखा, जब उन लोग एकदम मेन पॉइंट में गए जहाँ में रफ्तार बहुत था, वहाँ में उन लोग पानी में गिर चुके दोस्तों। और उन लोग कुछ करके स्विमिंग कर करके जा रहे हैं। तो आई होप अभी लोग जा रहे हैं, उनको ढूंढ रहे हैं। तो आई होप कि काऊ लोग जल्दी मिल जाएंगे। तो दोस्तों मुझे बिलीव नहीं हो रहा कि इन लोग इतना अच्छे से जा रहे थे और अचानक से पानी में गिर चुके हैं। तो दोस्तों फाइनली जो काऊ थे उन लोगों को पानी से निकाला गया है। जो इंसान जा रहे थे ना बोट लेकर, तो उन लोगों ने ये जो काऊ है, काऊ को निकाल लिया है। One hour later. दोस्तों इसी के साथ हम वहाँ से आ चुके हैं और हम लोग अभी बफेलो के बीचों बीच से जा रहे हैं।
तो अभी मुझे तो नहीं पता कि हम कहाँ जा रहे हैं, सब प्लान पापा का है, तो लेट्स सी पापा क्या करते हैं। तो दोस्तों जाते में आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि ये देखिए दोस्तों, ये जो रिवर का पानी है कितना डेंजर है दोस्तों। और इसे देख के मुझे एक चीज़ का याद आ रहा है, जब वेव्स आता है तो ऐसा होता है दोस्तों। जाएगा अभी हम लोग के विलेज में, तो आप लोग देख सकते हो, ये देखिए, और ये बहुत स्ट्रॉन्ग है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो, बहुत पीछे जाते हैं आप लोग, देखिए दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए, यहाँ से जो उस साइड में जो रिवर है वहाँ से आते हैं पानी, आप लोग देख सकते हो। यहाँ में 2 डैम है, यहाँ से आता है और आप लोग देख सकते हो, ये देखिए बहुत बहुत दोस्तों, बहुत डेंजर है दोस्तों, ये देखिए। A few moments later. और दोस्तों ये देखिए, आप लोग देख सकते हो। तो गाइस ये देखिए, अभी हम लोग जा रहे हैं और बहुत पानी हो गया हमें, आप लोग देख सकते हो। কেউফালে গুজৰি গুমৰি আহিলে বান উটুৱাই নিলেহি গাঁওখন সুখৰে ঘৰখন পলকতে উটি গৈ গোহালিৰে গৰুহাল পলকতি অতিয়ে মোক কৰিলে কঙাল উটুৱাই নিলেহি গাঁওখন সুখৰে ঘৰখন কেউফালে গুজৰি গুমৰি আহিলে বান উটুৱাই নিলেহি গাঁওখন সুখৰে ঘৰখন পলকতে উটি গৈ গোহালিৰে গৰুহাল পলকতি অতিয়ে মোক কৰিলে কঙাল। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। बाय बाय।